जाएगी, हराम आपकी गुजर जाएगी। लेकिन मैं खुदा की कसम उठा के कहता हूँ, हराम आपके अंदर से भी चैन को खत्म कर देगा, औलाद के अंदर से भी चैन को खत्म कर देगा, घर के अंदर से भी बरकत को खत्म कर देगा। हलाल का चांस भी कमाओगे ना, अल्लाह ताला उसके अंदर 1 लाख रुपए की बरकत डाल देगा और तुम्हारे काम इस तरह होंगे कि तुम्हारी जुबान से भी ये जुमले निकलेंगे, यार भाई मैं घट कमाना वा रब ने बरकत